तो नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। एक बार फिर से मैं सिद्धार्थ आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है कफलिंक्टस कफ सिरप। ये एल्कम कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। एल्कम कंपनी का कफलिंक्टस सिरप है जो कि बहुत ही बेहतरीन है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इसके क्या फ़ायदे हैं, कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है ताकि आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल करके इसका जल्द से जल्द फ़ायदा ले सकें। आपने कफ़ सिरप बहुत सारे देखे होंगे और बहुत सारे कफ़ सिरप को इस्तेमाल भी किया होगा। लेकिन दोस्तों, ये जो कफ़ सिरप है इसका आपको अधिक फ़ायदा कैसे मिल सकता है, कैसे आप इसका बेहतरीन फ़ायदा उठा सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो बने रहें हमारी इस वीडियो में अंत तक ताकि आप लोग जान सकें इस वीडियो के फ़ायदों के बारे में, यानी इस कफ सिरप के होने वाले फ़ायदों के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ये जो मेडिसिन है ये कैसी खांसी में, किस तरह की खांसी में काम करती है। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों को गले में खराश होना या फिर गले में कंजक्शन, खरखराहट होना, इसके अलावा सूखी खांसी होना जैसी समस्याएं रहती हैं। इसके अलावा बार बार छींकें आने जैसी समस्या रहती है, वहाँ पर आप लोग इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो मेडिसिन है ये आपके गले की खराश को ख़त्म करने का काम करती है, साथ ही साथ आपकी जो सूखी खांसी है उसे भी जड़ से ख़त्म करने का काम करती है। लेकिन दोस्तों, इसे लगातार लेना पड़ता है। बात करेंगे कि इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट डाले गए हैं उसके बारे में। तो दोस्तों, इसमें डेक्स्ट्रोमिथोरफन हाइड्रोब्रोमाइड 10 मिलीग्राम में डाला हुआ है, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 15 मिलीग्राम में, क्लोरोफिनामिन मिलेट पड़ा हुआ है 2 मिलीग्राम, फिनाइलएफ्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 5 मिलीग्राम और मेंथोल पड़ा हुआ है 1.5 मिलीग्राम। जो ये सिरप है ये आपको इन सारे कंपोनेंट में मिल जाता है। ये सारे कंपोनेंट आपस में मिलकर काम करते हैं। टेस्ट में ये गले को ठंडक पहुंचाता है, साथ ही साथ ये आपके गले में होने वाली खराश को भी ख़त्म करने का काम करता है। प्राइस की बात करेंगे तो 125 रुपये का पैक है ये, जो आपको किसी भी दवा की दुकान से आसानी से मिल जाएगा। कंपनी की बात करें तो एल्कम कंपनी का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। अब हम बात करेंगे इसका इस्तेमाल करने का, यूज़ करने का क्या तरीका है जिससे आपको इसका अधिक फ़ायदा मिल सके। तो दोस्तों, अगर आप एडल्ट हैं तो कफलिंक्टस सिरप का इस्तेमाल आप 2 चम्मच सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम, दिन में 3 बार गर्म पानी के साथ आपको इसका इस्तेमाल करना है ताकि आपको इसका अधिक फ़ायदा मिल सके। साथ ही साथ जब भी आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करें उसके बाद ठंडे पानी का इस्तेमाल कम से कम 1 घंटे तक आपको नहीं करना है। आप दवा लेने से पहले ठंडे पानी का यूज़ कर सकते हैं, पानी पी सकते हैं, लेकिन दवा लेने के बाद आप लोगों को ठंडे पानी का सेवन नहीं करना है कम से कम 1 घंटे तक। बच्चे के लिए इस दवा का सेवन ना करें क्योंकि बच्चे के लिए इसका सेवन करना हानिकारक हो सकता है। बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो इसे लेने के बाद एलर्जी होना, रैशेज़ होना, इसके अलावा शरीर में कपकपी होना, नौशिया, वोमिट, ये सभी तरह की समस्याएं देखने को मिल सकती हैं। लेकिन हर किसी को ये समस्याएं हो ये ज़रूरी नहीं है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।